ভারত যে খুব একটা নিশ্চিন্তে আছে তা নয়, তাই এর মধ্যে যদি বাংলাদেশের সঙ্গে তারা নিজেদের সম্পর্ক ঠিক রাখতে পারেন। ভারতের পিছনে বাংলাদেশের রাষ্ট্রপ্রধানদের ঘুরতে দেখেছেন, এই প্রথমবার ভারতকে বাংলাদেশের পিছনে ঘুরতে দেখা যাচ্ছে সম্পর্ক স্থাপনের জন্য। দুই মাসের ব্যবধানে ভারত টের পেতে वो भारत जिसने बांग्लादेश के साथ दुश्मनी की हर हद पार कर दी थी और वो हर तरह से बांग्लादेश के साथ बुराई करता था, हर तरह से बांग्लादेश को नुकसान पहुंचा रहा था। इसी वजह से बांग्लादेश में होने वाली स्टूडेंट्स की जो जो कंपेन है, जो प्रोटेस्ट है, उसको भी भारी नुकसान उसमें स्टूडेंट्स को उठाना पड़ा और बहुत सारे स्टूडेंट्स को अपनी जान से हाथ धोना पड़ा। अब वही भारत जो है सही रास्ते पे आ रहा है, वही भारत जो है फिक्स होता हुआ नज़र आ रहा है। और यहाँ पे जो मीडिया है, इंटरनेशनल मीडिया, ये कह रहा है कि बांग्लादेश ने इंडिया को फिक्स कर दिया है, सही कर दिया है और बांग्लादेश इंडिया की अकल ठिकाने लगा रहा है। तो अब यहाँ पे ये चीज़ कैसे हुई है, अभी मैं आप लोग के साथ रिपोर्ट शेयर करूँगी। आप बहुत इंटरेस्टिंग रिपोर्ट है, इसको आप लोगों ने आखिर तक देखना है किस तरह बांग्लादेश भारत को जो है फिक्स कर रहा है और सही रास्ते पे लेके आ रहा है और कि अब भारत जो है बांग्लादेश के साथ दोस्ती का हाथ बढ़ा रहा है और अपने रवैये में जो नरमी है वो लेकर आ रहा है। अभी ये रिपोर्ट देखें, वीडियो देखने से पहले चैनल पर न्यू है तो चैनल को सब्सक्राइब और बेल आइकॉन को लास्ट में क्लिक करें। सो चलते हैं देखते हैं वीडियो। ভারত যে খুব একটা নিশ্চিন্তে আছে তা নয়, তাই এর মধ্যে যদি বাংলাদেশের সঙ্গে তারা নিজেদের সম্পর্ক ঠিক রাখতে পারেন তাহলে তাদের জন্য একটা স্বস্তির ব্যাপার হয়ে দাঁড়াবে। কথায় আছে, খেলায় পড়লে সিংহ গাছে ওঠে। বাংলাদেশকে এতদিন হুমকি ধামকি দেওয়া ভারতের গলার আওয়াজ কমে গিয়েছে। 5 আগস্টের গণ অভ্যুত্থানের পর ডক্টর মোহাম্মদ ইউনূসের নেতৃত্বাধীন ছাত্র জনতা সরকারকে বাঁকা চোখে দেখে ভারতীয় সরকার। নতুন বাংলাদেশের নতুন সরকারকে ভারত কোনোভাবেই মেনে নিতে পারেনি। বাংলাদেশের সরকারকে চাপে রাখতে প্রথমে বাণিজ্য আঘাত, এরপর ভিসা দেওয়া বন্ধ করে দেয় ভারত। ডক্টর মোহাম্মদ ইউনূস সমমর্যাদার ভিত্তিতে বন্ধুত্ব করার প্রস্তাব পাঠালে নরেন্দ্র মোদী বৈঠকেই বসেননি। তবে সময়ের সাথে সাথে ভারত এখন বাংলাদেশের গুরুত্ব উপলব্ধি করতে পারছে। এক সময় ভারতের পিছনে বাংলাদেশের রাষ্ট্রপ্রধানদের ঘুরতে দেখেছেন, এই প্রথমবার ভারতকে বাংলাদেশের পিছনে ঘুরতে দেখা যাচ্ছে সম্পর্ক স্থাপনের জন্য। দুই মাসের ব্যবধানেই ভারত টের পেতে শুরু করেছে ডক্টর মোহাম্মদ ইউনূসের নেতৃত্বাধীন নতুন বাংলাদেশের সক্ষমতা। বাংলাদেশের সাথে সকল বাণিজ্যিক সম্পর্ক শেষ করার কথা বলে হুঙ্কার দেওয়া ভারতীয়রা এখন বাংলাদেশের হাতে পায়ে ধরছে, না আমরা অতিরঞ্জিত করে কিছুই বলছি না, পশ্চিমবাংলার মিডিয়া এমনটাই দাবি করছে। বাংলাদেশ ও ভারতের মাঝে নতুন করে সম্পর্ক স্থাপন নিয়ে কি বলছে ভারতীয় পশ্চিমবাংলার মিডিয়া, আসুন তা দেখি। ভারত তাদের বন্ধু হওয়ার দাবি করলেও কোনোদিন বাংলাদেশকে বোঝেনি, বরং বাংলাদেশকে ব্যবহার করে এসেছে। এ প্রসঙ্গে যে প্রশ্নটা বিশ্লেষণ না করলেই নয় তা হলো, সত্যি কি ভারত বাংলাদেশকে ব্যবহার করেছে? বাংলাদেশের জনগণের একাংশের মতে বাংলাদেশের মানুষের প্রয়োজনে ভারত ইচ্ছে করে তিস্তার জল ছাড়ে না। এইরকমই আরও নানান রাজনৈতিক এবং ভৌগোলিক অভিযোগের তালিকা তৈরি করে রীতিমতো ভারতকে তুলোধনা করে বাংলাদেশ। বর্তমানে ভারতের সীমান্ত বরাবর সমস্ত দেশের সাথেই টানাপোড়েন চলছে, তাই ভারত যে খুব একটা নিশ্চিন্তে আছে তা নয়, তাই এর মধ্যে যদি বাংলাদেশের সঙ্গে তারা নিজেদের সম্পর্ক ঠিক রাখতে পারেন তাহলে তাদের জন্য একটা স্বস্তির ব্যাপার হয়ে দাঁড়াবে। এখন দেখার বিষয় হলো বাংলাদেশের নতুন সরকার ভারতের সঙ্গে নিজেদের সম্পর্ক পুনরায় ঠিক করতে আদৌ কোনো পদক্ষেপ গ্রহণ করেন কিনা, যদিও এর উত্তর সময়। প্রিয় দর্শক, ভারতের প্রতিবেশী বন্ধু বলতে আর কোনো রাষ্ট্রই অবশিষ্ট নেই। ভারতের সাথে নেপাল এবং মালদ্বীপের সম্পর্ক খারাপ, এমনকি দেউলিয়া হয়ে যাওয়া শ্রীলঙ্কার নির্বাচিত নতুন প্রধানমন্ত্রীকেও এন্টি ভারত বলা হচ্ছে। ভারত দক্ষিণ এশিয়ার দেশগুলোর সাথে বন্ধুত্ব বজায় রাখতে পারছে না, বিলিয়ন ডলার খরচ করেও তাদের মন জোগাতে ব্যর্থ ভারত, বাকি থাকে বাংলাদেশ। গণ অভ্যুত্থানের পর ভারত বাংলাদেশকে নিজেদের দুশ্মনে পরিণত করেছে। গণ অভ্যুত্থানের পিছনে পাকিস্তান এবং আমেরিকার হাত রয়েছে দাবি করে নতুন বাংলাদেশের নতুন সরকারকে দূরে সরিয়ে রেখেছিল তারা, ষড়যন্ত্র করেছিল আবারও তাদের হুকুম কায়েম করার জন্য। ডক্টর মোহাম্মদ ইউনূস সমমর্যাদার ভিত্তিতে বন্ধুত্বের প্রস্তাব দিলেও তা দাম্ভিকতার সাথে প্রত্যাখ্যান করে মোদি সরকার। এখন দেখা যাচ্ছে বাংলাদেশকে ছাড়া তাদের চলা কঠিন হয়ে যাচ্ছে। এমন অবস্থায় ভারত সুর নরম করে বাংলাদেশের সাথে সম্পর্ক স্বাভাবিক করার প্রস্তাব দিয়েছে।
বলা যেতেই পারে। নতুন বাংলাদেশের নতুন আক্রমণাত্মক পররাষ্ট্রনীতির কাছে ভারতের পরাজয় হয়েছে। ভারত যদি বাংলাদেশের সাথে বন্ধুত্ব করতে চায় তাহলে বাংলাদেশের শর্তে বন্ধুত্ব করতে হবে। বন্ধুত্বের নামে ভারতের গোলামি কিংবা দাসত্ব আমরা চাই না। আমাদের সাথে যদি भारत जो है बांग्लादेश के साथ दोस्ती करना चाहता है। यहाँ पे आप लोगों ने देखा कि जो भारत बांग्लादेश पाकिस्तान और बांग्लादेश यूएस के रिलेशंस को लेके बहुत ज़्यादा चिंताजनक हो रहा था और बहुत ज़्यादा उनको परेशानी हो रही थी कि हो क्या रहा है। एंड इस वजह से उन्होंने बांग्लादेश के साथ बहुत सारी ट्रेड भी क्लोज़ कर दी। बांग्लादेश के जो टूरिस्ट इंडिया में जाते थे उनके लिए वीज़ा को भी बैन कर दिया और वो तमाम चीज़ें की गई जो शायद इंडिया के लिए बहुत बड़ा जो नुकसान है वो पैदा कर चुकी हैं। लेकिन यहाँ पे अब जैसे ही हाथ से बात निकलना शुरू हुई है इंडिया के और इंडिया को लगने लगा है कि यार हम तो यहाँ पे फंस रहे हैं और हमारे तो पूरा का पूरा नेबर्स जो है हमारा दुश्मन है, तो ऐसे में अगर बांग्लादेश एक नया दुश्मन बन जाता है तो हमारे लिए तो बहुत बहुत ज़्यादा तकलीफ की बात है और हमारे लिए बहुत ज़्यादा परेशानी की बात है। तो अब यहाँ पे हो गया है इंडिया मजबूर, भारत मजबूर हो गया है इस चीज़ को लेके और ये चीज़ उन्होंने एक्सेप्ट कर ली है कि यार बांग्लादेश के साथ जो रिलेशंस हैं उनको हमने बेहतर करना है और अगर इसमें बेहतरी नहीं आती तो इससे हमारा बहुत बड़ा नुकसान हो सकता है। तो यहाँ पे इंडिया ने अपनी जो फॉरेन पॉलिसी है उसको बदलना शुरू कर दिया है, उसमें चेंजिंग्स लाना शुरू कर दिए हैं और यहाँ पे इंडिया में एक ऐसा ग्रुप जो है तैयार कर दिया गया है जो हर एक चीज़ को देख रहा है। यहाँ पे इंडिया और बांग्लादेश की फॉरेन पॉलिसी हो या अदर थिंग्स हो, तो एक एक चीज़ को वो देख रहे हैं और यहाँ पे फाइनली डिसाइड किया गया है कि बांग्लादेश के साथ जो ताल्लुकात हैं उनमें नरमी लाई जाएगी, उनको बेहतर बनाया जाएगा। यही वजह है कि इंडिया की जानिब से बांग्लादेश को दोस्ती की ऑफर की गई है और दोस्ती का जो हाथ है वो बढ़ाया गया है। अब वेस्ट बंगाल ने क्या कहा वो भी आप लोगों ने सुना। यहाँ पे इंडिया जो है अपनी औकात में आ गया है। कहते हैं समटाइम्स हम इतना उछलते हैं यार, इतना ज़्यादा ओवर रिएक्ट करते हैं कि बाद में हमें शर्मिंदा होना पड़ता है और बाद में हमें वो बातें जो हमने बोली होती हैं उस पर हमें अगले बंदे को सॉरी बोलना पड़ता है, माफ़ी मांगनी पड़ती है। तो यही चीज़ है कि इंडिया की जानिब से हुई है कि इंडिया ने इतना ज़्यादा ओवर रिएक्ट किया है, एंड नाउ जब उनको रियलाइज़ हुआ है कि यार बांग्लादेश तो काफ़ी ज़्यादा नसीदा हो गया है, बांग्लादेश किसी तौर भी इंडिया के ठीक है कंट्रोल में नहीं आने वाला, तो ऐसे में ये चीज़ अब जो है होती हुई नज़र आ रही है कि आगे जो है इंडिया पूरी तरह बांग्लादेश को सपोर्ट करेगा। यहाँ पे आप लोगों ने देखा कि नेपाल और बांग्लादेश के दरमियान जो डील साइन हुई है, इलेक्ट्रिसिटी डील साइन हुई है, वो भी बहुत ज़्यादा एक अहम डील है कि किसी को उम्मीद नहीं थी कि ये डील हो सकती है, बट स्टिल जो डील हुई है एंड इससे जाहिर सी बात है बांग्लादेश को काफ़ी ज़्यादा जो एनर्जी की सहूलत है वो मिल सकेगी। एंड ओवरऑल काफ़ी यार एक पॉजिटिव आप सिचुएशन जो है बिल्ड होने जा रही है। आप लोग क्या कहेंगे इस हवाले से, आप लोगों का क्या कहना है, आप लोग जो भी कहना चाहते हैं लास्ट मिनट तक कॉमेंट सेक्शन में, वीडियो को लाइक और शेयर करें, अपना ख्याल रखें, अपने शहर का भी आगे। सी यू, टेक केयर, अल्लाह हाफिज़।